हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं रिजवान। आप देख रही है मिस्टर इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं इस बॉक्स को अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और देखने वाले हैं दोस्तों इसके अंदर क्या क्या आया हुआ है। और दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि मैं ऐसी इंटरेस्ट वीडियो आपके लिए लाता रहूँ। तो चलिए दोस्तों, इस बॉक्स को कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। और दोस्तों, इसको कटर वगैरह की सहायता से अनबॉक्सिंग करेंगे और उसके बाद देखेंगे दोस्तों इसके अंदर क्या क्या है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इन सभी को बाहर निकाल लेते हैं। ये तो दोस्तों देख सकते हैं, बॉक्स तो हमारा हो चुका है खाली, और एक एक करके हम इस सभी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे इसके अंदर क्या क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों ये कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। इसके अंदर देख सकते हैं क्या है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये एक सोल्डरिंग आयरन है। दोस्तों, ये 40 वाट का सोल्डरिंग आयरन है, जो कि दोस्तों गुड कंपनी का है, और ये जापानीज सोल्डरिंग आयरन है। दोस्तों, जो इंडियन सोल्डरिंग आयरन होते हैं वो मेरे पास दो है फ़िलहाल। एक 30 वाट का है, एक 60 वाट का है। दोस्तों, ये एसएमडी कंपोनेंट सोल्डरिंग करने के लिए है, और ये बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी है। जो हमारे इंडियन सोल्डरिंग आयरन और चाइनीज़ सोल्डरिंग आयरन होते हैं दोस्तों, वो काफ़ी सस्ते होते हैं, 100 से 150 रुपये में मिल जाते हैं वो। ये दोस्तों सोल्डरिंग आयरन की कीमत 550 रुपये है। और दोस्तों, ये जापानीज सोल्डरिंग आयरन है 40 वाट का। तो वायर की क्वालिटी भी दोस्तों बहुत बढ़िया है इसकी, बहुत मजबूत वायर दे रखी है, और वायर की लंबाई भी 1.5 से 2 मीटर है। तो चलिए दोस्तों, इसको करते हैं हम थोड़ा साइड, और बारी बारी से देखेंगे दोस्तों इसके अंदर, चला कर भी दिखाएगा इसके अंदर। तो देख सकते हैं इसकी जो नोक हैगी वो अलग टाइप की बनाई हुई है, जो इसकी बिट है वो दोस्तों अलग ही टाइप की बनाई हुई है। और तो चलिए दोस्तों, इसको करते हैं साइड, और दूसरा देख लेते हैं इसके अंदर क्या है। ये तो दोस्तों देख सकते हैं ये एक ऑटोमेटिक वायर स्टिपर है। दोस्तों, इसकी मदद से हम वायर को काट सकते हैं, छील सकते हैं, और देख सकते हैं ये इस तरह से कट रहेगा मेरा। दोस्तों, ये वायर है कि इसको वायर को हम यहाँ से कट कर लेते हैं, और देख सकते हैं ये कितने अच्छी तरीके से इस वायर को छील रहा है। ये पीछे की तरफ एक एडजस्टमेंट दी हुई है, जिससे हम इसकी वायर की लेंथ को छील सकते हैं, घटा और बढ़ा सकते हैं। तो दूसरा नंबर दे सकते हैं इसके अंदर क्या है। तो ये दे सकते हैं दोस्तों, वाई का वायर कट रहा है, छोटा वाला वायर स्टिपर है। क्योंकि दोस्तों मेरा वायर स्टिपर टूट गया, तो इसलिए मैंने ये लाया हूँ मैं बाजार से जाकर। तो ये वायर स्टिपर है स्मॉल साइज का, क्योंकि मेरे पास दोस्तों बड़े भी थे दोस्तों, 2-3 और पड़े हुए हैं इस तरह के बड़े वाले, वो नहीं यूज़ करते। तो दोस्तों चलिए इसको साइड करते हैं, और उसके बाद देखते हैं इसके अंदर क्या है। दोस्तों देख सकते हैं ये एक ब्रेड बोर्ड है, जिससे आप इलेक्ट्रॉनिक के कंपोनेंट लगाकर इसमें बगैर सोल्डिंग किए चेक कर सकते हैं, कोई प्रोजेक्ट बना सकते हैं इस पर। इसको करते हैं साइड, और ये देख सकते हैं दोस्तों डी सोल्डरिंग पंप है। इसकी मदद से हम सोल्डरिंग किया हुआ सोल्डर को निकाल सकते हैं। और चलिए इसको भी करते हैं साइड दोस्तों, और उसके बाद देखते हैं इस डब्बे के अंदर क्या है। दोस्तों देख सकते हैं इस डब्बे के अंदर दोस्तों एक सोलर इन्वर्टर है मिनी साइज का। दोस्तों, इससे आप टीवी, जो एलसीडी टीवी होता है वो चला सकते हैं, और उसके बाद दोस्तों डीवीडी चला सकते हैं, और कलर टीवी चला सकते हैं, और एलईडी वगैरह चला सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, जो सोल्डरिंग आयरन हमने
ख़रीदा था इसको हम इसी पर चला कर देखेंगे। वायर स्टिपर से इसकी वायर निकालेंगे दोस्तों। सभी टूल का हम यूज़ करेंगे इसके अंदर। तो दोस्तों चलिए इसको आउटपुट में लगा देते हैं और इन सभी का टेस्ट हो जाएगा एक ही साथ में। तो इसकी वायर को हम यहाँ से लगा देते हैं दोस्तों बैटरी पर। जी तो दोस्तों देख सकते हैं जो इसकी पावर है वो ऑन कर देते हैं और पावर ऑन हो चुकी है। दोस्तों इस सोल्डरिंग आयरन को हम थोड़े टाइम के लिए छोड़ देते हैं, जब तक ये गर्म होए तब तक इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं और इस वायर में हम सोल्डरिंग करेंगे। तो हल्का सा दोस्तों पेस्ट लगाकर इसको देख लेंगे ये गर्म हुआ या कि नहीं। अभी तो दोस्तों गर्म नहीं हुआ। दोस्तों जब हम इसको पहली बार खरीद कर लाएंगे और इसको चलाएंगे तो इसमें हल्का हल्का धुआं निकलने लगेगा, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर फिल्म वगैरह जो कि अंदर से हीट होकर धुआं देती है। और उसके बाद दोस्तों ये देख सकते हैं, जी तो दोस्तों देख सकते हैं ये एक सोल्डरिंग वायर है जो कि दोस्तों 250 ग्राम है। इसकी मदद से हम इसको सोल्डरिंग करेंगे। ये हो चुका है गरम। उसके बाद दोस्तों ये वायर को सोल्डरिंग करेंगे यहाँ से। दोस्तों अभी ये फ़िलहाल इतना गर्म नहीं हुआ, जब ये फुल गर्म हो जाएगा ये अच्छे से सोल्डरिंग कर पाएगा। अभी फ़िलहाल ये अच्छा सोल्डरिंग कर रहा है, तो देख सकते हो। तो दोस्तों चलिए इस लिथियम सेल को हम सोल्डरिंग करके देख लेते हैं दोस्तों। अगर आप दोस्तों नॉर्मल सोल्डरिंग आयरन चलाते हैं तो ये आपको चलाने में थोड़ा सा आउट लगेगा, क्योंकि दोस्तों ये दूसरा एसएमडी सोल्डरिंग आयरन है। अभी थोड़ा हीट भी नहीं हुआ और उसकी वजह से दोस्तों ये अच्छे से सोल्ड भी नहीं कर पाया। तो देख सकते हैं फिर भी काफ़ी मजबूत सोल्डिंग किया है इसने। और दोस्तों बस यही है दोस्तों। और वीडियो अगर पसंद आई वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो दोस्तों वीडियो के अंदर बस इतना ही। मिलते हैं किसी और नई अमेजिंग सी वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड। थैंक्स फॉर वाचिंग लाइक दिस वीडियो।